थरथरा रहे हैं मेरे हाथ कि कहीं किसी ताजे खून का धब्बा न लग जाए मेरी हथेलियों पर। सोचती हूँ तुम्हारी नींव रखी गई थी, तब भी क्या तुम इतनी ही डरावनी थी? अत्ता बताती है तुम्हारे आने की खबर से सारा गांव हथेलियों पर तारे लिए घूम रहा था। उम्मीद की हजारों हजार झालरें लटक रही थी घर की छानियों पर। सुअर की बलि के संग देसी दारू का भोग लगाया गया था तुम्हें। खूब मानजान के साथ आई थी तुम। तुम्हारे आने से तालपेरू का सीना फूलकर और चौड़ा हो गया था। तुम आई तो अपने संग सड़क, बिजली, पानी, अस्पताल, स्कूल, हाट बाजार के नए मायने लेकर आई। गांव अचानक शहर की पाठशाला में दाखिल हो चुका था। हित अहित, अच्छा बुरा, नफा नुकसान, हिंसा अहिंसा का पाठ पढ़कर होमवर्क भी करने लगा था पूरा गांव, किसी कल्प वृक्ष की भांति। बाहें पसारे तुम खड़ी रहती और पूरा गांव दुबक कर सो जाता तुम्हारी बाहों के नरम गद्दे पर, एक निश्चिंतता भरी नींद सूरज के उगने तक। सालों बाद लौटकर जब आई हूं तुमसे मिलने तो देखती हूँ हजारों गुनाहों की साक्षी बन तालपेरू की रेतीली छाती पर खंडहर सी बिछी हो तुम। साईं रेड्डी के खून के छींटे तुम्हारे निष्ठुरता की कहानी कहते हैं। तुम्हारी सुखद कहानियां इतिहास के पन्नों पर किसी फफोले की तरह जल रही हैं। क्या कभी लौट कर आओगी तुम तालपेरू नदी के ठंडे पानी का स्पर्श करने? बोलो, कुछ तो बोलो। तुम्हारा यूं निशब्द होना बासागुड़ा की आने वाली पीढ़ियों के मस्तिष्क में गर्म खून का बीज बोने जैसा है। तुम चीखो, तुम चिल्लाओ, तुम रो, तुम मांगो इंसाफ कि तुम्हारे चुप्पी तोड़ने से ही टूटेगा जंगल का चक्रव्यूह। तुम कुछ बोलो मेरे प्रिय पुल कि तुम्हारी खनकती आवाज सुनकर जंगल से हिरणों का झुंड पानी पीने जरूर आएगा। उस दिन तालपेरू की सारी मछलियां तुम्हारे स्वागत में एक बार फिर पंडुम गीत गाएंगे। तुम देखना, एक दिन तुम फिर सजोगी किसी नई दुल्हन की तरह। शुक्रिया।